बहुत हैवी स्नो पड़ी है लास्ट नाइट। ये स्नो स्ट्रॉम था जो कल 3 बजे से और 10 बजे तक अभी और भी होनी है। तो आप देख सकते हैं गाड़ियाँ नज़र तक नहीं आ रही। अप्रॉक्सीमेटली 18 इंचेस तक स्नो पड़ी है। ये कार पार्किंग मीटर्स हैं जो ढक चुके हैं। शायद मेरी गाड़ी है जो कि नज़र नहीं आ रही। What's up, Paul? Hi, Paul. Listen.